गुड मॉर्निंग गाइस, क्या हाल है थोड़ा? ठीक हो? करना खाना लोसो हाजी सोते होता ने हाजी आपको फैसले कर सी हाजी ने सब कुछ लुटे है। हाजी को फैसले नहीं आने है जी गर्मी पै रही ना हाजी ने तो कोई उम्मीद ना रखो क्यों हाजी ने बिल्कुल तो बाहर निकले चेक करो ना हाजी चेक करो हाजी आसी तो फैसले कर हाजी के फैसले होने चेक करो हाजी के फैसले नहीं होने आप पे कुछ कर लो गर्मी है गर्मियाँ जो हाथ मुकाई तो जहाँ तक गर्मी को दे दी है तो आप पे कुछ कर लो।